मेरे फोन की बैटरी जब भी लो होती है मेरा फोन बोलता है बेबी मुझे भूख लगी है, चार्ज करो। आप भी अपने फोन को ऐसे ही बुलवा सकते हो। उसके लिए सबसे पहले तो आपको पुलकित को फॉलो करना पड़ेगा। उसके बाद देखिए आपको प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड कर लेना है। ऐप डाउनलोड करने के बाद इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद ये आप प्लस का आइकन दिख रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है और जैसे आप प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ से लो बैटरी सेलेक्ट कर लेना। ऊपर से यहाँ पे आपको डाल देना है कितने परसेंट पे आपकी फोन जो है बोलने लगे, आपको डाल देना है। तो चलिए यहाँ पे मैं डाल देता हूँ। उसके नीचे आपको दिख रहा है, यहाँ पे आपको सर्च करके जैसे भी मर्जी आप अपने फोन से ऑडियो लगा सकते हैं जो भी आपके फोन को बोलना है।